अस्सलाम वालेकुम जी, असी इस वेले मौजूद हाँ जनाब चन्योड़ दे विच। चन्योड़ दी साडे नाल बहुत ही फेमस फनकारा लैबा चौधरी साडे नाल ने, ते उहनां दे नाल उहनां दी कोई जिंदगी दे बारे दे विच कोई थोड़ी जी मालूमात लैणा चाह रहे हां, ते आओ असी तुहानूं मुलाकात कराने हां लैबा चौधरी दे नाल। जी अस्सलाम वालेकुम जी। वालेकुम सलाम जी। मैडम कैसी? अलहमदुलिल्लाह ठीक। तबीता सेहता ठीक जी? हां जी अलहमदुलिल्लाह। मैडम जी, ਤੁਹਾਨੂੰ ਕਦੋਂ ਦਾ ਯਾਨੀ ਕਿ ਸ਼ੌਕ ਪੈਦਾ ਹੋ ਗਿਆ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਸ਼ੋਅ ਵਿੱਚ ਛਾਲ ਮਾਰੀ? ਤਕਰੀਬਨ 2 ਸਾਲ ਪਹਿਲੇ। ਅੱਛਾ, ਤੇ ਇਹ ਕਿੱਥੋਂ ਸ਼ੁਰੂ ਕੀਤਾ ਸੀ ਤੁਸੀਂ, ਮਕਸਦ ਫੈਸਲਾਬਾਦ ਜਾਂ ਚਨਿਓੜ ਜਾਂ ਆਊਟਡੋਰ ਕੀਤਾ ਪਹਿਲਾਂ? ਆਊਟਡੋਰ ਕੀਤਾ ਪਹਿਲੇ। ਕਿਹੜੇ ਸ਼ਹਿਰ 'ਚ? ਬਹਾਵਲਪੁਰ। ਅੱਛਾ, ਪਹਿਲਾ ਡਰਾਮਾ ਤੁਸੀਂ ਬਹਾਵਲਪੁਰ ਕਰਕੇ ਆਏ? ਹਾਂਜੀ, ਆਵਾਸੀਆ ਥੀਏਟਰ। ਅੱਛਾ ਅੱਛਾ ਅੱਛਾ, ਮਾਸ਼ਾ ਅੱਲਾਹ ਠੀਕ ਆ। ਪਰਵੇਜ਼ ਅਖਤਰ ਸਾਹਿਬ ਦੇ ਨਾਲ? ਹਾਂਜੀ ਹਾਂਜੀ, ਮੇਰੇ ਉਸਤਾਦ ਨੇ। ਠੀਕ ਹੋ ਗਿਆ। ਅਤੇ ਆਪਣਾ ਇਹ ਡਾਂਸ ਦੀ ਵੀ ਕਿਤੇ ਉਹ ਰਿਹਰਸਲ ਵਗੈਰਾ ਲੈ ਰਹੇ ਹੋ ਜਾਂ ਆਪਣੇ ਹੀ ਸ਼ੌਕ ਨਾਲ ਕਰ ਰਹੇ ਹੋ? ਨਹੀਂ, ਰਿਹਰਸਲ ਵੀ ਕੀਤੀ ਹੈ, ਆਪਣੇ ਸ਼ੌਕ ਨਾਲ ਜ਼ਿਆਦਾ ਕਰ ਰਹੇ। ਸਹੀ ਹੈ। ਅਤੇ 2-3 ਸਾਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਯਾਨੀ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਕੀ ਮਹਿਸੂਸ ਕੀਤਾ ਸ਼ੋਅ ਵਿੱਚ ਆ ਕੇ? ਕੈਸੀ ਲਾਈਫ ਆ, ਕੈਸਾ ਯਾਨੀ ਕਿ ਸ਼ੋਭਾ, ਕੀ ਇਹਦੇ 'ਚ ਕੋਈ ਹਾਸਲ ਹੋਇਆ? ਨਹੀਂ ਹਾਸਲ ਇਹਦੇ 'ਚ ਕੀ ਹੋਣਾ, ਲੇਕਿਨ ਅੱਛੀ ਵੀ ਅੱਛੀ ਹੈ ਬਲਕਿ ਲਾਈਫ, ਲੇਕਿਨ ਫਨਕਾਰਾਂ ਦੀ ਆਪਣੀ ਲਾਈਫ ਤਾਂ ਅੱਛੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ, ਲੇਕਿਨ ਫਿਰ ਸਪੋਰਟ ਅਤੇ ਦੁਨੀਆ ਨਹੀਂ ਅੱਛੀ ਰਹਿਣ ਦਿੰਦੀ। ਯਾਨੀ ਕਿ ਇਹ ਜਦੋਂ ਦਾ ਤੁਸੀਂ ਇਸ ਫੀਲਡ 'ਚ ਆਏ ਹੋ, ਘਰੋਂ ਨੂੰ ਕੋਈ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸਪੋਰਟ ਹੈ ਜਾਂ ਯਾਨੀ ਕਿ ਜ਼ਬਰਦਸਤੀ ਕਰ ਰਹੇ ਹੋ? ਨਹੀਂ, ਮੈਨੂੰ ਸਪੋਰਟ ਤਾਂ ਨਹੀਂ, ਮੈਂ ਆਪਣਾ ਖੁਦ ਹੀ ਕਰ ਰਹੀ ਹਾਂ ਜੋ ਕਰ ਰਹੀ ਹਾਂ। ਠੀਕ। ਮਕਸਦ ਇਹ, ਹੁਣ ਤੁਸੀਂ ਆਖਰੀ ਡਰਾਮਾ ਕਦੋਂ ਕੀਤਾ? ਤਕਰੀਬਨ ਨੈਕਸਟ ਹਫ਼ਤੇ। ਨੈਕਸਟ ਹਫ਼ਤੇ? ਹਾਂਜੀ। ਅਤੇ ਹੁਣ ਨਹੀਂ ਤੁਸੀਂ ਕਰ ਰਹੇ? ਨਹੀਂ ਕਰ ਰਹੇ। ਇਹਦੀ ਕੀ ਵਜ੍ਹਾ? ਇਹਦੀ ਵਜ੍ਹਾ ਹੈ ਕੁਝ ਤਾਂ ਮੇਰੀ ਤਬੀਅਤ ਨਹੀਂ ਸੀ ਠੀਕ, ਟੈਂਪਰੇਚਰ ਹੋਇਆ ਹੋਇਆ ਸੀ ਮੈਨੂੰ, ਨਾਲੇ ਕੁਛ ਪ੍ਰੋਡਿਊਸਰ ਇੰਜ ਕਰਦੇ ਨੇ, ਵੇਖੋ ਨਾ ਇੱਕ ਕੰਮ ਕਰ ਰਿਹਾ ਇਨਸਾਨ ਕਾਫੀ ਮਜਬੂਰੀ ਤੋਂ, ਅਗਰ ਸ਼ੌਕ ਹੈ ਤਾਂ ਮਜਬੂਰੀ ਖੁਦ ਬਣ ਜਾਂਦੀ ਹੈ, ਅਗਰ ਮਜਬੂਰੀ ਹੈ ਤਾਂ ਸ਼ੌਕ ਬਣ ਜਾਂਦਾ। ਅਗਰ ਹਫ਼ਤਾ ਹਫ਼ਤਾ ਫਨਕਾਰ ਜ਼ਲੀਲ ਹੋਣਗੇ ਅਤੇ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਪੇਮੈਂਟਾਂ ਨਹੀਂ ਮਿਲਣਗੀਆਂ ਅਤੇ ਫਿਰ ਕਿਹਦਾ ਦਿਲ ਕਰੇਗਾ ਕੰਮ ਕਰਨ 'ਤੇ? ਨਹੀਂ ਤਾਂ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਇੱਦਾਂ ਨਾ ਕਿ ਅਗਰ ਪੇਮੈਂਟਾਂ ਨਹੀਂ ਮਿਲ ਰਹੀਆਂ ਤਾਂ ਤੁਸੀਂ ਮਕਸਦ ਜਿਹੜਾ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਅਦਾਰੇ ਆ ਜੀ ਜੀ ਆਰਟ ਕੌਂਸਲ ਫੈਸਲਾਬਾਦ, ਤੁਸੀਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਯਾਨੀ ਕਿ ਮਕਸਦ ਕਹਿ ਸਕਦੇ ਹੋ? ਆਰਟ ਕੌਂਸਲ ਫੈਸਲਾਬਾਦ, ਆਰਟ ਕੌਂਸਲ ਸਿਰਫ ਧਮਕੀਆਂ ਦੇ ਸਕਦੀ ਹੈ ਪ੍ਰੋਡਿਊਸਰਾਂ ਦੇ ਕਹਿਣ 'ਤੇ, ਕਾਲਾਂ ਕਰ ਸਕਦੀ ਹੈ ਅਤੇ ਲੇਕਿਨ ਫਨਕਾਰਾਂ ਵਾਸਤੇ ਕੁਛ ਨਹੀਂ ਕਰ ਸਕਦੀ। ਨਹੀਂ ਤਾਂ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਇਹ ਆ ਕਿ ਮਕਸਦ ਦੇਖੋ ਨਾ, ਆਰਟ ਕੌਂਸਲ ਜੈਸਾ ਕਿ ਅਗਰ ਕੋਈ ਪ੍ਰੋਡਿਊਸਰ ਹਜ਼ਰਾਤ ਸ਼ਿਕਾਇਤ ਕਰਦੇ ਆ ਤਾਂ ਜ਼ਾਹਰੀ ਬਾਤ ਆ ਆਰਟ ਕੌਂਸਲ ਉਹਦੇ 'ਤੇ ਵੀ ਤਾਂ ਐਕਸ਼ਨ ਲੈਂਦੀ ਹੈ, ਤਾਂ ਕਿਆ ਤੁਸੀਂ ਆਪਣੀ ਜਿਹੜੀ ਇਹ ਪੇਮੈਂਟ ਆ ਪ੍ਰੋਡਿਊਸਰਾਂ ਦੇ ਬਾਰੇ 'ਚ ਤੁਸੀਂ ਆਰਟ ਕੌਂਸਲ ਨੂੰ ਸ਼ਿਕਾਇਤ ਨਹੀਂ ਕਰਦੇ ਜਾਂ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਕਰਦੇ? ਅਸੀਂ ਸ਼ਿਕਾਇਤ ਕਰ ਵੀ ਨਹੀਂ ਸਕਦੇ ਕਿਉਂਕਿ ਅਸੀਂ ਅਗਰ ਕਰੀਏ ਸ਼ਿਕਾਇਤ, ਦੇਖੋ ਨਾ ਅਗਰ ਕੋਈ ਫਨਕਾਰ ਹੈ ਅਗਰ ਉਹ ਟੋਕਨ ਲੈ ਕੇ ਮੌਕੇ 'ਤੇ ਨਹੀਂ ਪਹੁੰਚ ਰਿਹਾ ਹੈ, ਗਲਤ ਗੱਲ ਹੀ ਹੈ ਕਿ ਵੀ ਅਗਰ ਵੇਖੋ ਨਾ ਐਡਵਾਂਸ ਲੈ ਰਹੇ ਨੇ, ਹਾਫ ਪੇਮੈਂਟ ਮੰਗਵਾ ਰਹੇ ਨੇ ਜਾਂ ਰੈਂਟ ਮੰਗਵਾ ਰਹੇ ਨੇ ਗੱਡੀ ਦਾ ਜਾਂ ਫਿਰ ਵੈਸੇ ਟੋਕਨ ਆ ਗਿਆ, ਅਤੇ ਅਗਰ ਨਾ ਪਹੁੰਚੇ ਫਨਕਾਰਾਂ ਵਾਸਤੇ ਗਲਤ ਗੱਲ ਹੈ, ਲੇਕਿਨ ਅਗਰ ਕੋਈ ਜ਼ਿਆਦਤੀ ਮਜਬੂਰੀ ਘਰ 'ਚ ਬਣ ਜਾਂਦੀ ਹੈ ਕੋਈ ਮਸਲਾ, ਸੋ ਮਸਲਾ ਬਣ ਜਾਂਦਾ। ਅਗਰ ਮਸਲਾ ਬਣ ਜਾਂਦਾ, ਫਨਕਾਰ ਨਹੀਂ ਪਹੁੰਚ ਰਿਹਾ, ਫਿਰ ਪ੍ਰੋਡਿਊਸਰ ਆਰਟ ਕੌਂਸਲ ਨੂੰ ਸ਼ਿਕਾਇਤ ਕਰਕੇ ਧਮਕੀਆਂ ਦਵਾਈਆਂ ਜਾਂਦੀਆਂ ਨੇ, ਬੈਨ ਹੋ ਜਾਣਾ, ਇਹ ਹੋ ਜਾਣਾ, ਵੋ ਹੋ ਜਾਣਾ। ਲੇਕਿਨ ਅਗਰ ਹਫ਼ਤਾ ਹਫ਼ਤਾ ਪ੍ਰੋਡਿਊਸਰ ਕੰਮ ਕਰਾ ਕੇ ਪੇਮੈਂਟਾਂ ਨਾ ਦੇਣ, ਫਿਰ ਆਰਟ ਕੌਂਸਲ ਨੂੰ ਅਗਰ ਜਾ ਕੇ ਫਨਕਾਰ ਗੱਲ ਕਰੇ ਵੀ ਤਾਂ ਕਹਿੰਦੇ ਸਾਡੇ ਤੋਂ ਪੁੱਛ ਕੇ ਕੀਤਾ ਸੀ, ਸਾਡੇ ਤੋਂ ਪੁੱਛ ਕੇ ਟੋਕਨ ਲਿਆ ਸੀ, ਸਾਡੇ ਤੋਂ ਪੁੱਛ ਕੇ ਪਬਲਿਸਿਟੀ ਲਗਵਾਈ ਸੀ। ਇਸ ਵਾਸਤੇ ਕਿ ਆਰਟ ਕੌਂਸਲ ਸਿਰਫ ਪ੍ਰੋਡਿਊਸਰਾਂ ਵਾਸਤੇ ਹੈ, ਫਨਕਾਰਾਂ ਨੂੰ ਜ਼ਲੀਲ ਕਰਨ ਵਾਸਤੇ। ਨਹੀਂ ਤਾਂ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਇਹ ਕਦੀ ਤੁਸੀਂ ਇਹ ਆਰਟ ਕੌਂਸਲ ਨੂੰ ਯਾਨੀ ਕਿ ਨਹੀਂ ਜਵਾਬ ਦਿੱਤਾ ਕਿ ਜਦੋਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਉਹਨਾਂ ਦੀਆਂ ਕਾਲਾਂ ਆਉਂਦੀਆਂ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਕੰਮ 'ਤੇ ਜਾ ਰਹੇ ਜਾਂ ਤੁਸੀਂ ਟੋਕਨ ਮੰਗਵਾਇਆ ਤੁਸੀਂ ਨਹੀਂ ਜਾ ਰਹੇ, ਉਸ ਵਕਤ ਤੁਸੀਂ ਆਰਟ ਕੌਂਸਲ ਨੂੰ ਕਦੀ ਇਹ ਸਵਾਲ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ ਕਿ ਸਰ ਜਦੋਂ ਮੈਂ ਟੋਕਨ ਮੰਗਵਾਇਆ ਉਦੋਂ ਵੀ ਪ੍ਰੋਡਿਊਸਰ ਨੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪੁੱਛ ਕੇ ਅਤੇ ਮੈਨੂੰ ਕਾਸਟ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ, ਫਿਰ ਤੁਸੀਂ ਸਾਨੂੰ ਇਹ ਧਮਕੀਆਂ ਕਿਉਂ ਦੇ ਰਹੇ ਹੋ? ਨਹੀਂ, ਉਹ ਜਵਾਬ ਉਹਨਾਂ ਕੋਲ ਇੱਕੋ ਹੀ ਸਾਫ਼ ਕਲੀਅਰ ਜਵਾਬ ਹੁੰਦਾ, ਕਹੋ ਵੀ ਅਤੇ ਕਿ ਵੀ ਸਾਡੇ ਤੋਂ ਪੁੱਛ ਕੇ ਕੀਤਾ ਸੀ। ਫਿਰ ਹੁਣ ਵੇਖੋ ਇਸ ਵਾਸਤੇ ਕਿ ਆਊਟਡੋਰ ਜਾ ਕੇ ਜ਼ਲੀਲ ਵੀ ਹੋਵੋ, ਹਫ਼ਤਾ ਹਫ਼ਤਾ ਕੰਮ ਵੀ ਕਰੋ, ਪੇਮੈਂਟਾਂ ਨਾ ਮਿਲਣ, ਫਿਰ ਫਾਇਦਾ ਤਾਂ ਕੋਈ ਨਾ, ਬਿਹਤਰ ਹੈ ਫਿਰ ਘਰ 'ਚ ਬੈਠ ਜਾਵੋ। ਘਰ 'ਚ ਤਾਂ ਈਜ਼ੀ ਹੈ ਨਾ ਇਨਸਾਨ ਜਿਵੇਂ ਵੀ ਹੈ, ਲੇਕਿਨ ਘਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਤਾਂ ਕੋਈ ਮਸਲਾ ਨਹੀਂ ਨਾ ਹੁੰਦਾ।
चलो इंशाल्लाह ढाडी इस गल ते भी असी जरूर किसी वक्त डायरेक्टर साहब ना बह के ये टॉपिक ते गलबात जरूर करांगे कि उन्होंने जैसा कि प्रोड्यूसरां वास्ते कोई उन्हां वास्ते तोहफ़ है तो इस तरीके ना फनकारां वास्ते भी कोई तोहफ़ होना चाहिए कि अगर कोई प्रोड्यूसर कोई पेमेंटां दा इशू हुंदा तो वो आर्ट कौंसल ही उन्होंने यानी कि सुने तो आर्ट कौंसल ही उन्होंने सुने और उन्हां दा जिहड़ा कोई फनकारां दा मामला था वो हल करन। ते बाकी उस तो अलावा तुसी अपनी जाती लाइफ के बारे च दसो की कहना चाहोगे? जाती लाइफ के बारे अच्छी है, जाती लाइफ ठीक है। ते मकसद ये है कि तुसी शुरू तो चन्योड़ दे रहने वाले हो या हुण आए हो? नहीं नहीं, शुरू तो। किन्ने अरसे तो यानी कि चन्योड़ च रहे? मेरी पैदाइश भी चन्योटी च हुई है ते मैं चन्योटी च ही रहनी हूं शुरू तो। अच्छा जी, तो हूँ असी लैबा चौधरी साहब ना गल करने हैं कि इन्होंने मकसद माशाल्लाह ड्रामे तो काफ़ी किए ने तो इन्हों हूँ पूछने लैबा जी ड्रामे दे विच तुसी सिर्फ गाने ही करते हो या मकसद कोई कॉमेडी वगैरह कोई एंट्रियां भी करते हो या की? नहीं नहीं, गाना भी कर दियाँ, एंट्रियां भी कर दियाँ, कॉमेडी भी। तो कोई अपना ऐसा कोई ड्रामा जिहदे विच तुहानू बहुत ज़्यादा मज़ा आया? हाँ जी, आबासी एच ड्रामा किया सी ढोला साढ़ा, वोद ज़्यादा मतलब मज़ा आया सी ते अच्छा भी सी क्योंकि गाने भी अच्छे सी, उस तो बाद काफ़ी लाइना भी बहुत अच्छी सी उस ड्रामे की। तो उदे विच तुसी मकसद केड़ा किरदार किया सी जड़ा तुहानू बहुत अच्छा लगा? मालकन दा, घर दी मालकन। एक मकसद हुंदा बंदा बंदे नू भी मालक कहा जांदा ना, तो मैं कहा पता नहीं वो मालक तो नहीं? नहीं नहीं नहीं, वो मालक नहीं, घर दी मालक। अच्छा, घर दी मालक। हां जी, घर दा मालक कौन सी? ओ है मुल्तान दी आर्टिस्ट। उनको वाकिफ नहीं सी? नहीं वाकिफ नहीं। दोनों तुसी मालक बना लिया? नहीं नहीं, वैसे ड्रामे च मालक बना लिया मैं, ओ दी मालक अपना मालक थोड़ी बनाया, ड्रामे च मालक बना लिया। नौकरानी दा रोल है दा मकसद घर दा काम तुसी चंगा कर लेंदे हो हैना? की मतलब? नहीं, मेरा मकसद जे सानू नौकरानी दी जरूरत पै जावे तो बेफिक्र होके तुहानू फोन कर लेंगे। जी बेफिक्र होके कर लेना। नहीं नहीं, ड्रामे च नौकरानी ओंज नहीं। नहीं नहीं, तो असी ड्रामे च नहीं ना, तो अपने ऑफिस च बुला लांगे ना नौकरानी बस। नहीं नहीं नहीं, एडी भी मैं वेली कोई नहीं। अच्छा, हां जी। ते हुण मकसद ताड़ा अगे दा की प्रोग्राम आ, यानी के ड्रामा ए करना हले या की करना चाह रहे हो या हले मसरूफ हो? नहीं, फिलहाल घर मसरूफ हाँ, ते उस तो बाद एक दो वीक ठहर के करांगे ड्रामा। वैसे तुहानू ड्रामे फील्ड दे विच शोबिज़ दे विच सब तो ज़्यादा यानी के किहड़े फनकार ने जिहड़े तुहानू बहुत ज़्यादा अच्छे लग रहे हुण और जिन्ना वल देख के तुसी ये कह लो के मकसद इस फील्ड च आना पसंद कीता हो? नरगिस, कॉमेडी वालों भी, डांस वालों भी, ते साढ़े शहर दे अपने नासर चन्योटी उन्होंने भी। माशाल्लाह जी, बहुत अच्छे दो बहुत बड़े नाम, और एक ते वो नाम लै लिया ना कि जड़ा हर फनकार ही वो नाम लाजमी लेंदा, मेरा ख्याल है जिनी देर वो नाम ना लवे तो उसकी फनकारा सलाहित जड़ियाँ मेरा ख्याल मौजूद ही नहीं रहिंदियाँ। नरगिस का नाम हर कुड़ी लेंदी है, इहदी की वजह? पता नहीं इहदी की वजह, अच्छे फनकार ने, डांसर अच्छे ने, उस तो अलावा कॉमेडी भी अच्छी करते ने, यही वजह शायद। लव मैरिज कितनी देर तो चली, मैं ये पूछा? लव मैरिज कितनी देर तो चली, 4 साल हो गए ने शादी नू। लैबा जी इदा तो नहीं ना होंगे कि बंदे एक दिन प्यार हो दूजे ने दिन ब्याह तो नहीं ना हो जाता? मैं तुम्हें यह पूछा लव मैरिज कितने दिन? अच्छा अच्छा, मतलब 3 माह लव लव चले, उस तो बाद मैरिज हो गया। तो हूँ इस वेले की मसरूफियत है, यानी कि घर के बहना या बाहर निकलना तुम हाले? नहीं नहीं, निकलना है, मेरे बच्चे की बर्थडे है, उस तो बाद।
अच्छा अच्छा बेटे दी बर्थडे तो बाद यानी के टाडा ड्रामे दा प्रोग्राम है। हाँ जी ते बर्थडे दी माशाल्लाह तैयारी फुल जोर शोर ना चल। हाँ जी नर्गस पसंद बिलकुल ठीक है लेकिन ड्रामे च नहीं ना गल करन दिंदे। नहीं वैसे भी नहीं करन दिंदे। हाँ ये तो है वैसे भी ड्रामे वालियां जिन्नियां भी ने बंदियां नूं तो गल करन ही नहीं दिंदियां बंदे आपे चुप कर जांदे ने। ते मिंद लगदा तुसीं आप ही चुप तुहानूं गल क्यों नहीं आंदी। नहीं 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 मैनूं बड़ियां गल्लां आंदियां ने। कुछ सुनाओ हां मैनूं चंगी जी गल। चंगी जी किड्डी इक चंगी जी तुसीं गल सुणी। चंगी जी अच्छी गल सुनाणी है ना। अच्छा अच्छी अच्छी मैं अच्छियां अच्छियां गल्लां करनियां मैं ना ओह नहीं फिलहाल मकसद कह रहे हो कि इन्हां लई कोई सपोर्ट होनी चाहीदी है या आर्ट काउंसिल नूं इन्हां दी यानी कि सपोर्ट करनी चाहीदी है ओह तुहाडा की मौकफ आ की फनकारां वास्ते तुसीं करना चाह रहे हो। फनकारा वास्ते ये कह रही हैं कि वेखो ना जिहड़े मिडिल क्लास जिन्हें भी फनकार ने ज़्यादा हुण मिडिल क्लास ने क्योंकि हर कोई कोई हालात का मारिया कोई जिमें भी है लेकिन फील्ड आ गया लेकिन जिन्हें मिडिल क्लास फनकार हैं ने ना उन्होंने सपोर्ट चाहिए है बैक सपोर्ट उन्होंने मतलब भी घर में सपोर्ट हो अगर कोई उन्होंने कोई वाकया हो जाता है तो होर ना से थोड़ी बहुती तो आर्ट कौंसल उन्होंने सपोर्ट करनी चाहिए है ना। नहीं वो ताड़ी गल बिल्कुल ठीक है उहदे विच इह है कि तुसी अगर आर्ट कौंसल दे कोल जावोगे अपना मौकफ रखोगे तो मेरा ख्याल है कि जरूर आर्ट कौंसल ताड़ी हेल्प करेगी। नहीं नहीं आर्ट कौंसल ने भी तो देखना चाहिए ना वेखो जिन्ने फनकार ने आर्ट कौंसल दी फोकस से चुनदे ने सारे उन्होंने भी तो देखना चाहिए ना। चलो इंशाल्लाह असी इस मौजू ते किस वेले आर्ट कौंसल नाल भी बह के इस मामले ते डिस्कस करांगे ते माशाल्लाह हुण काफ़ी अच्छी गुफ्तगू हो चुकी तो हूँ असी लैबा चौधरी साहब का कोई थोड़ा जा जहनी तौर पर इम्तिहान लैन की कोशिश करांगे असी इन्हां नाल एक दो सवाल करने आ उहदे च वेखने आ कि ये कैसे यानी कि सानूं रिजल्ट दिंदे आ। अच्छा लैबा जी ये दसो कि हर इंसान बाहरों एक चीज़ मंगवाता खाण लई लेकिन उन्हूं खा नहीं सकता वह किहड़ी चीज़ हो सकती। बाहरों एक चीज़ मंगवाता खाण वास्ते तू खा नहीं सकदा। खा नहीं सकदा क्यों मूँह खराब है। जेड़ी चीज भी बाहरों खान वास्ते आंदी है खादी तो जांदी है जी प्लेट खाने वाली और केड़ी प्लेट नहीं तो अगर एक मिसाल है तुसी बिरयानी दी प्लेट मंगवाई है तो वो तुसी बिरयानी खादी नहीं। खादी है तो फिर मैं कह रहा हूं नहीं खादी जांदी ना प्लेट नहीं ना खादी जांदी बिरयानी तो खादी जांदी है ना खाली प्लेट खादी जाएगी। जी बहुत अच्छे जी वेरी गुड बहुत अच्छा सवाल दा जवाब दिता जी लैबा चौधरी साहब ने ये वाकई जहानत का एक इन्हों का अजमाइश सी जी इन्होंने पूरी की। अच्छा मैडम जी ये दसो हूँ कि असी पानी क्यों पीने हैं। पानी क्यों पीने हैं गल प्यास लगती है तो पीने या कि मैनू तुहाडी गल समझ नहीं आई पानी क्यों पीने ये किवें दा सवाल। मैनू ये दसो ना असी पानी क्यों पीने हैं इहदी वजह मैनू नहीं पता। पहला तुसी सवाल का जवाब बहुत अच्छा दिता ए आके सीधा ही जवाब दे रहे हो कि मैं पता ही नहीं तो यह जवाब दो ना कि पानी असी क्यों पीने है? पानी क्यों पीने हाँ जी खादा नहीं जाता इस तो पीने। वेरी गुड बहुत अच्छे जी बहुत अच्छा जवाब जी ते उदा ए तुहानू वैसे ए आम रूटीन च खाण पीण दी किहड़ी चीज़ सबसे ज़्यादा पसंद खीर
हाँ जी असाइया के घर भी पक्की हुई तो मैं मांग लेगी कोई मसला। अच्छा जी खीर माशाल्लाह जी बहुत अच्छी ढाडी पसंद है, हालांकि किसी भी फनकारा या किसी भी गर्ल्स नू पूछा जाए कि तुहानू की पसंद है तो अक्सर चिकन बिरयानी या मटन ये चीज़ा दस दियां ने, लेकिन तुसी माशाल्लाह बहुत अच्छी चॉइस की। तो ये नाल ही उन्होंने तुसी ये दसो कि अपने कोई फैन नू या पब्लिक नू की पैगाम देना चाहोगे? पैगाम यही है कि अगर काम मेहनत नाल कर रहे हैं कि फनकार जिन्हें भी ने मेहनत कर रहे हैं तो अपनी मेहनत का हक लैन की अगर इनिया गल्लां कर लेंदे ने इन्ने सवाल कर लेंदे ने तो अपना हक लैन का भी हौसला रखना चाहिए। जी बहुत शुक्रिया जी। ये सन जी साढ़े नाल लैबा चौधरी, तो असी ये नाल ही अज के प्रोग्राम तो इजाजत चाहते हैं। रियाज अंजम इजाजत दो TV 99 HD ਦੇ ਨਾਲ ਹੀ ਅੱਲਾ ਹਾਫਿਜ਼।